क्या हाल है मेरे दोस्त लोग, सब ठीक है। कॉफ सिरप नोएडा का एक कंपनी है जिसका कुछ दो कफ सिरप थोड़ा सा सपोज टू बी बैड फॉर चिल्ड्रन, तो WHO ने बोला है कि इनको मत यूज़ करो। मेरा कॉफ 2 हफ्ते से जा ही नहीं रहा है। कॉफ सिरप पे कॉफ सिरप पी रहा हूँ पर नॉट गोइंग। कॉफ सिरप में भी अभी वो पहले जैसा दम नहीं रहा है। पहले तो एक पीते थे आराम, अपना कॉफ एडवांस हो गया है कि सिरप नीचे गया है मालूम नहीं। एनीवे, लाइफ है, पीते रहने का, खाते रहने का और ऐश करते रहने का। एंड स्टे ब्लेस्ड एंड स्टे पॉजिटिव। चलता हूँ।